Hello kids, your mentor Aprajita is back with your class 4th book Jelly Bean Journeys in Social Studies. It is by Brain Root series. So today let's start with unit 2, our resources, our natural wealth, and we'll do chapter number 6 today. Soils of India, India ke soil ke bare mein aaj hum padhenge. So here we start. Sum and substance. What is there in this chapter? Soil. Soil formation. Then types of soil. Kaun kaun se types ke soil hain? Alluvial soil, black soil, red soil, laterite soil, mountain soil, desert soil. We'll read about all these soils. Then soil erosion. Kya hota hai ye soil erosion? And soil conservation. Fine? Let's retrieve, let's find out something. Suppose you want to grow a plant in your house. आप मान लीजिए कि आपको एक plant grow करना है अपने घर पे. Make a list of things that you require. इसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें ज़रूरत होंगी. First of all, we need a pot. एक pot चाहिए होगा हमें उस plant को लगाने के लिए. Then, number 2, अब उस pot में क्या भरेंगे? We need soil. We need soil, मिट्टी चाहिए हमें. Then number 3 is what? क्या लगाना है? A sapling. Plant का एक sapling चाहिए होगा हमें. Fine. And the 4th one is water. पानी. Okay? See, we need all these things to plant, to grow a plant in our house. Now children, let's start with soil. Soil is the uppermost layer of the earth. हमारे earth का, धरती का जो सबसे ऊपरी layer है, उसे कहते हैं soil. It is an important natural resource which forms the basic for agriculture. Agriculture के लिए जो basic resource है, natural resource, वो है soil. Without soil, no plants can be grown. अभी आपने पीछे देखा जब हम पॉट में हमने सबसे पहले क्या डाला था? सॉइल डाला था. उसी सॉइल में तो हम प्लांट लगाएंगे. अगर सॉइल ही नहीं हुआ तो किस में प्लांट लगेगा? All living beings directly or indirectly depend on soil. जितने भी लिविंग बींग्स हैं, चाहे वो एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं या ह्यूमन बींग्स हैं, वो सभी किसी न किसी तरह से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सॉइल पे डिपेंडेंट हैं. सॉइल फॉर्मेशन. The process of soil formation starts with the breaking up of rocks into small pebbles and decaying organic matter by the action of sun, wind and water. Soil banna shuru kaise hota hai? Kaise uska formation hota hai? Wo start hota hai jab rocks break karte hain. Breaking of the rocks into small pebbles, chote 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 patro mein jab wo tootte hain. या कोई ऑर्गेनिक मैटर डीके होता है, जब वो डीके होना शुरू होता है बाय द एक्शन ऑफ सन, विंड या वाटर. दीज स्मॉलर पीसेस ऑफ रॉक्स आर फर्दर ब्रोकन डाउन टू फॉर्म सॉइल. और ये जो छोटे छोटे रॉक के पीसेस ब्रेक हुए हैं, ये और भी ज़्यादा थोड़े फिर से टूटते हैं और फॉर्म करते हैं सॉइल. एंड कैरीड बाई विंड एंड वाटर फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. The entire process of soil formation takes hundreds of years. और ये soil जो बनती है, इसके formation में कितने साल लग जाते हैं? Hundreds of years लग जाते हैं इस process में. See, this is the soil formation. This is the bedrock. Okay, rocks हैं. फिर ये टूट के छोटे छोटे pebbles में टूटे. Okay, parent rock बना. उसके बाद sub soil. फिर से और ये टूटते हैं तो ये soil form हो जाता है. Then comes the top soil, जहाँ पे plant grow करते हैं. This topmost layer of soil is precious to us mainly because it is this layer in which plants grow and produce food for us. जो topmost layer है, top soil जो है, वो सबसे ज़्यादा important है और precious भी है, कीमती भी है, क्योंकि यही वो layer है जहाँ पे plants उगते हैं और हमारे लिए food produce करते हैं. At other places, it is not so thick.
If the soil particles are very fine, it is called clay. अगर ये soil के जो particles हैं ये बहुत ज़्यादा fine होते हैं और भी छोटे छोटे हो जाते हैं, ये बहुत fine हो जाते हैं, तो उसे कहा जाता है clay. If they are little coarse, अगर ये उतने ज़्यादा फाइन नहीं हो के थोड़ा सा कोर्स रह जाते हैं तो वो कहलाते हैं, इट इज़ कॉल्ड सिल्ट. इफ़ दे आर वेरी कोर्स इट इज़ कॉल्ड सैंड. और अगर वो बहुत ज़्यादा मोटे हैं तो उसे कहते हैं सैंड. अ गुड सॉइल इज मिक्सचर ऑफ ऑल दीज एंड द रॉटन रिमेन्स ऑफ प्लांट्स कॉल्ड ह्यूमस. और एक अच्छा सॉइल उसे ही माना जाता है जो कि मिक्सचर होता है क्ले, सिल्ट और सैंड का, प्लस उसमें जो प्लांट्स के रॉटन रिमेन्स रह जाते हैं, जो सड़ जाते हैं, कुछ चीज़ें प्लांट्स की जो डीके हो जाती हैं वो भी मिक्स हो जाती हैं सॉइल में. दैट इज़ अ गुड सॉइल, जिसे कि ह्यूमस कहा जाता है, ह्यूमस भी मिक्स हो जाता है तो वो एक बहुत अच्छा सॉइल माना जाता है. डिफरेंट रॉक्स आर मेड ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ मिनरल्स एंड केमिकल्स. अलग अलग तरह के जो रॉक्स होते हैं वो अलग अलग तरह के मिनरल्स और केमिकल्स से बनते हैं. एज अ रिजल्ट ऑफ दिस डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल्स आर फॉर्म्ड डिपेंडिंग ऑन द रॉक्स दे आर मेड फ्रॉम. नाउ इंटरप्रिटेशन, इट टेक्स अबाउट 100 टू 1000 ईयर्स टू फॉर्म 1 सेंटीमीटर ऑफ सॉइल. 1 सेंटीमीटर सॉइल बनने में 100 से 1000 ईयर्स लग जाते हैं. तो आप सोचिए ये सॉइल कितनी कीमती है हमारे लिए, कितनी प्रीशियस है. टाइप्स ऑफ सॉइल, अब सॉइल के अलग अलग टाइप्स क्या हैं. द टाइप एंड कंपोजिशन ऑफ सॉइल ऑफ अ प्लेस डिपेंड्स अपॉन क्लाइमेट एंड रेनफॉल. एक सॉइल का कंपोजिशन या टाइप किसी भी जगह का डिपेंड करता है उस जगह के क्लाइमेट और रेनफॉल के ऊपर. Different crops need different types of soils to grow. और ऐसा तो नहीं है कि सारे क्रॉप एक ही तरह के सॉइल में उग जाते हैं. नो, हर क्रॉप के लिए अलग तरह के सॉइल की ज़रूरत होती है. The types of soil in India are discussed below. अब हम पढ़ेंगे इंडिया में जो types of soil available हैं. First is alluvial soil. Alluvial soil is the most fertile soil found in India. इंडिया में सबसे फर्टाइल सॉइल जो मानी जाती है वो है अलूवियल सॉइल. इट इज़ मोस्टली फाउंड इन द नॉर्दर्न प्लेन्स एंड अलोंग द कोस्टल प्लेन्स. कहाँ मिलता है ये अलूवियल सॉइल? नॉर्दर्न प्लेन्स में और कोस्टल प्लेन्स. द हिमालयन रिवर ब्रिंग्स डाउन अ ह्यूज अमाउंट ऑफ फाइन सिल्ट. अब जो हिमालयन रिवर्स हैं उसके साथ साथ क्या आता है? फाइन सिल्ट आता है. That gets deposited on the river banks. और वो river banks पे deposit हो जाता है, जमा हो जाता है. It is rich in humus which makes the soil fertile. और वो जो silt होता है वो बहुत rich होता है humus में, उसमें plant decays बहुत सारे होते हैं जिससे कि ये soil बहुत fertile बन जाती है. And helps in the growth of plants by retaining moisture for a long time. A variety of crops such as rice, wheat, sugarcane, maize, cotton, jute, pulses, tobacco, oil seeds and vegetables grow well in this soil. इस alluvial soil में ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से grow करती. Now, interpretation again. Alluvial soil is found in the plains of Punjab, उत्तर प्रदेश एंड बिहार. कहाँ मिलता है ये alluvial soil? कौन सी जगहों पे? पंजाब, उत्तर प्रदेश और बिहार. Next is the black soil. Black soil is formed by the breaking up of rocks that are made of ancient lava. अब ये black soil कैसे बनता है? जब वो rocks break up होते हैं जो कि ancient lava से बने हैं. So it is also called black lava soil. इसे कहा जाता है black soil या black lava soil. Black soil is formed when volcanic rocks and lava flow out of the cracks in the earth's crust. और ये black soil कब form होता है? जब ये volcanic rocks या lava बाहर आते हैं earth के crust से. When this molten lava cools, it forms black soil. जब ये molten lava बाहर निकलता है और ठंडा होके जम जाता है तो ये बन जाता है black soil. It is found in large parts. अब कहाँ कहाँ मिलता है black soil?
इट इज़ फाउंड इन लार्ज पार्ट्स ऑफ महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एंड तमिलनाडु. इट होल्ड्स अ लार्ज अमाउंट ऑफ मॉइस्चर बिकॉज ऑफ विच इट इज़ सूटेबल फॉर कल्टिवेटिंग कॉटन एंड शुगर केन. इसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है, ये होल्ड करता है मॉइस्चर को, तो ये सूटेबल है कॉटन एंड शुगर केन के कल्टिवेशन के लिए. फाइन, सी दिस इज द ब्लैक सॉइल. इंटरप्रिटेशन अगेन, बिसाइड्स कॉटन एंड शुगर केन, अदर क्रॉप्स सच एज मिलेट्स, व्हीट एंड ऑयल सीड्स कैन ऑल्सो बी ग्रोन इन ब्लैक सॉइल. नेक्स्ट इज द रेड सॉइल. द सदर्न एंड ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ द डेक्कन प्लेट्यू आर तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड झारखंड. द रेड सॉइल इज फॉर्म ड्यू टू वेदरिंग ऑफ एंशियंट क्रिस्टलाइन एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स. एंशियंट क्रिस्टलाइन एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स. अब ये जो रेड सॉइल बनता है ये किसके वेदरिंग होने से बनता है? वेदरिंग ऑफ जो एंशियंट क्रिस्टलाइन या मेटामॉर्फिक रॉक्स है उसकी वेदरिंग से बनता है. दिस सॉइल कंटेन्स कंपाउंड्स ऑफ आयन. अब इस सॉइल में क्या क्या होता है? आयन के कंपाउंड्स होते हैं विच गिव्स इट रेड कलर. और आयन के कंपाउंड्स होने के कारण इसका कलर रेड होता है. इट इज नॉट वेरी फर्टाइल, सो फर्टिलाइजर्स एंड इरिगेशन कुड बी हेल्पफुल टू ग्रो क्रॉप्स. ये सॉइल, रेड सॉइल जो है बहुत ज़्यादा फर्टाइल नहीं होती है, इसलिए इसमें फर्टिलाइजर्स मिक्स किए जाते हैं जिससे कि इसमें क्रॉप उग सके. Crops such as millets, pulses, groundnuts, wheat, rice are grown in this soil. See, this is the red soil. Now, interpretation. Artificial intelligence, AI, powered sensors can detect changes in soil's moisture, temperature and other conditions, allowing farmers to identify areas of erosion and take action to prevent further damage. अब AI की हेल्प से जो पावर्ड सेंसर्स होते हैं उससे क्या डिटेक्ट हो सकता है? चेंजेस इन सॉइल के मॉइस्चर में चेंजेस या टेम्परेचर या दूसरे कंडीशंस, जिससे कि फार्मर्स आइडेंटिफाई कर सके जहां इरोजन हो रहा है, एरियाज कौन कौन से हैं जहां इरोजन हो रहा है, और उसके लिए एक्शन लिए जा सके जिससे कि और ज़्यादा डैमेज ना हो. नेक्स्ट कम्स द लैटराइट सॉइल. Laterite soil is found in parts of Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Maharashtra, Telangana, Odisha, Chhattisgarh, West Bengal, Assam and Meghalaya. It is formed when heavy rains wash away the minerals from the soil, so the humus content is low. अब ये कैसे बनता है? जब बहुत heavy rains होते हैं और वो soil के minerals को wash कर देते हैं, तो इसमें क्या होता है? जो ह्यूमस कंटेंट होता है वो बहुत कम होता है. दिस सॉइल इज जनरली इनफर्टाइल, और इस सॉइल को इनफर्टाइल माना जाता है. बाय एडिंग मैन्योर, सी दिस इज लैटराइट सॉइल, ओके, बाय एडिंग मैन्योर दिस सॉइल कैन बी यूज्ड टू ग्रो टी, कॉफी, रबर, कोकोनट एंड फ्रूट्स. अब इस लैटराइट सॉइल में थोड़े मैन्योर्स ऐड करके, खाद ऐड करके इसको यूज़ किया जा सकता है. क्या ग्रो करने के लिए? टी, कॉफ़ी, रबर, कोकोनट एंड फ्रूट्स. दिस सॉइल इज़ आल्सो यूज्ड फॉर मेकिंग ब्रिक्स. और इस लैटराइट सॉइल को यूज़ किया जाता है ईंटें बनाने में. ब्रिक्स बीइंग मेड एट अ मिल बाय यूजिंग लैटराइट सॉइल. Next is the mountain soil. Mountain soil varies from place to place. It is mostly brown, red and yellow in color. अब ये जो mountain soil होता है ये या तो brown color का होता है, या red color का होता है, yellow color का होता है. It is found in the mountains and hilly areas. अब कहाँ कहाँ मिलता है ये mountain soil? Of Jammu and Kashmir, Ladakh, Himachal Pradesh, Uttarakhand and Arunachal Pradesh. And the dense forests on the hills of eastern and western Ghats. यहाँ पे मिलता है ये mountain soil. The soil is very coarse. Fine नहीं होता है, coarse होता है, बहुत मोटा मोटा होता है. It contains gravels and pieces of stones. इसमें gravels भी होते हैं और stone के pieces भी होते हैं. Crops such as wheat, maize, barley,
Tea and coffee, fruits such as apple, plum and pear are grown here. यहाँ पे ये सब चीज़ें उगाई जाती हैं. Shisham and rosewood trees grow on the hills of the Ghats. See, this is the mountain soil. वो देख के ही लग रहा है कैसा कोर्स है ये और इसमें कैसे देखिए स्टोन के पीसेज हैं, ग्रैनुल्स हैं. Now the desert soil. Desert soil is found in the dry regions of Rajasthan, Gujarat and the southern part of Haryana. यहाँ desert soil मिलते हैं. The soil is dry and sandy. कैसा होता है ये soil? Desert soil dry होता है और sandy होता है. And not good for growing crops. But it can be made fit to grow crops with the help of irrigation. Irrigation के ये अच्छा नहीं होता है crop grow करने के लिए soil, लेकिन इसको fit बनाया जा सकता है crops grow करने के लिए with the help of irrigation. Crops such as wheat, millets, dates, barley, maize, pulses and cotton can be grown in this soil. और इस soil में ये सब चीज़ें उगाई जाती हैं. This is the desert soil. Okay? Now the spot inspection, some question answers. What do different crops need to grow? अलग अलग crops को क्या चाहिए होते हैं grow करने के लिए? Crops need to grow, different crops need to grow good soil to grow. Define clay. Very fine soil, soil in which is in a very fine form is known as clay. How much time is required to form 1 centimeter of soil? 1 centimeter soil बनने में कितना time लगता है? 100 to 1000 years. Okay? What is humus? The remains of the decay of the plants are known is known as the humus. How is soil in the desert? The soil in the desert is dry and sandy. Fine? Now comes the soil erosion. क्या होता है ये soil erosion? The removal of the top layer of soil either naturally or as a result of human activities is called soil erosion. Soil erosion वो होता है जब topmost layer जो होती है soil की वो या तो naturally हट जाती है या किसी ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा हटाई जाती है उसे कहा जाता है सॉइल इरोजन. द लॉस ऑफ द टॉप मोस्ट लेयर एडवर्सली इफेक्ट्स द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल. और अगर टॉप मोस्ट लेयर ही हट जाती है सॉइल की तो वो फर्टिलिटी पे इफेक्ट करता है सॉइल की. सी कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज कॉज सॉइल इरोजन. सॉइल इरोजन होता ही इसलिए है जब टॉप मोस्ट लेयर जो कि होल्ड करके रखती है प्लांट्स को ट्रीज को वो हट जाती है और इसका मेन कारण है जो कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज है. कॉजेज ऑफ सॉइल इरोजन. अब हम पढ़ेंगे सॉइल इरोजन किन कारणों से होता है. रनिंग वाटर कैरीज अवे द अपर लेयर ऑफ सॉइल. जो पानी बहता हुआ पानी जो है वो ऊपरी लेयर को सॉइल की अपने साथ बहा के ले जाता है. देन लीविंग फार्म लैंड बैरन आफ्टर हार्वेस्टिंग अ क्रॉप. क्रॉप हार्वेस्ट करने के बाद उस लैंड को ऐसे ही जब छोड़ दिया जाता है उससे भी सॉइल इरोजन होता है. स्ट्रॉन्ग विंड्स ऑफन ब्लो अवे द टॉप लेयर ऑफ सॉइल. जब बहुत तेज़ हवा चलती है आंधी चलती है विंड जब बहुत तेज़ विंड चलता है तब क्या होता है जो ऊपरी लेयर है सॉइल की वो ब्लो अवे हो जाती है. ह्यूमन एक्टिविटीज सच एज कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज एंड ओवर ग्रेजिंग बाई एनिमल्स लीड टू सॉइल इरोजन. कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण भी सॉइल इरोजन होता है. अब क्या होता है जो कट डाउन हम करते हैं ट्रीज़ को जब काट दिया जाता है तो जो पकड़ है वो जो सॉइल को होल्ड करके रखने की जो क्षमता है ट्रीज़ में वो ख़त्म हो जाती है और या एनिमल्स को छोड़ दिया जाता है ग्रेज करने के लिए और ओवर ग्रेजिंग जब वो कर लेते हैं तो वो ऊपर वाली जो लेयर होती है सॉइल की वो हट जाती है. इफ़ेक्ट्स ऑफ सॉइल इरोजन. अब इस सॉइल इरोजन के क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं? सॉइल इरोजन रिड्यूसेस द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल. सॉइल इरोजन से क्या होता है जो अगर ऊपर वाली लेयर हट जाती है तो उससे फर्टिलिटी कम हो जाती है सॉइल की. फार्मर्स आर अनेबल टू ग्रो क्रॉप्स ड्यू टू द पुअर क्वालिटी ऑफ सॉइल. और जब सॉइल की क्वालिटी पुअर हो जाती है ख़राब हो जाती है तो फार्मर्स उस पर क्रॉप अच्छे क्रॉप नहीं ग्रो कर पाते हैं.
इट ऑफन रिजल्ट्स इन फॉर्मेशन ऑफ डेजर्ट्स, और धीरे धीरे वो जो लैंड है वो डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाता है. सॉइल कंजर्वेशन, क्या है ये सॉइल कंजर्वेशन और क्यों करना चाहिए? द प्रिवेंशन ऑफ लॉस ऑफ सॉइल फ्रॉम इरोजन इज नोन एज सॉइल कंजर्वेशन. जब सॉइल के लॉस को इरोजन से, जब हम सॉइल के को उसके इरोजन से बचाते हैं, मतलब टॉप मोस्ट लेयर को के रिमूवल को रोकते हैं, तो उसे कहा जाता है सॉइल कंजर्वेशन. वी मस्ट टेक द फॉलोइंग स्टेप्स टू स्टॉप सॉइल इरोजन. सॉइल इरोजन रोकने के लिए कुछ स्टेप्स लिए जाने चाहिए. व्हाट आर दे? वी शुड कंट्रोल कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज. ट्रीज को काटना बंद करना पड़ेगा. वी शुड प्लांट मोर ट्रीज, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज लगाने हैं. ट्रीज हेल्प टू होल्ड द सॉइल टुगेदर. अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो ट्रीज के जो जड़ें होती हैं वो सॉइल को पकड़ के रखती हैं. दिस इज पर्टिकुलरली इम्पॉर्टेंट अलॉन्ग द हिल स्लोप्स दैट हैव मैसिव सॉइल इरोजन. और हिली स्लोप्स जो होते हैं, हिल्स के जो स्लोप्स होते हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉइल इरोजन होता है. उसको प्रिवेंट करने के लिए ट्रीज लगाने की ज़रूरत है. Embankments should be built around fields and crop rotation should be done. एक ही तरह का crop एक ही land जगह पर नहीं लगाना चाहिए, उसका rotation होते रहना चाहिए. See, terrace farming to prevent soil erosion. Fine? Coarse means consisting of relatively large pieces. जो soil में जब fine, एक तो fine pieces होते हैं soil का, बिल्कुल fine जो soil होती है उसे clay कहा जाता है. जब सॉइल थोड़ी सी मोटी होती है तो उसे कोर्स कहा जाता है, उसमें रिलेटिवली बड़े पीसेस होते हैं. एम्बैंकमेंट्स, अ वॉल ऑफ स्टोन टू कीप वाटर बैक. ग्रेवल, फाइन स्मॉल पीसेस ऑफ स्टोन, उसे ग्रेवल कहा जाता है. ह्यूमस, मैन्योर फॉर्म्ड फ्रॉम रॉटन लीव्स एंड ट्विग्स इन द सॉइल. एंड ऑर्गेनिक, मेड विदाउट यूजिंग आर्टिफिशियल केमिकल्स. नाउ अ लुक ओवर, जो हमने अभी पढ़ा इस चैप्टर पे, लेट्स गो थ्रू इट वंस अगेन. सॉइल इज द अपरमोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ. जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है अर्थ की, वो है सॉइल. डिफरेंट रॉक्स आर मेड ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ मिनरल्स एंड केमिकल्स. इंडिया हैज़ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल, अलुवियल सॉइल, ब्लैक सॉइल, रेड सॉइल, लेटराइट सॉइल, माउंटेन सॉइल एंड डेजर्ट सॉइल. सॉइल इरोजन इज हार्मफुल फॉर द फार्मर्स. फार्मर्स के लिए ये सॉइल इरोजन जो है वो बहुत हार्मफुल होता है, नुकसान देता है. नाउ चिल्ड्रन, लेट्स डू सम एक्सरसाइजेस इन दिस एस्टिमेशन कॉर्नर. चूज द करेक्ट ऑप्शन. इफ द सॉइल पार्टिकल्स आर वेरी फाइन, इट इज कॉल्ड क्ले, सैंड, सिल्ट, ह्यूमस. बहुत फाइन पार्टिकल्स जब होते हैं सॉइल के तो उसे कहा जाता है क्ले. रेड सॉइल इज रेड ड्यू टू कंटेंट ऑफ माइका, आयन, सल्फर, कोल. किस वजह से वो रेड सॉइल रेड होता है? ड्यू टू आयन. डैश सॉइल इज यूज फॉर मेकिंग ब्रिक्स. ब्लैक, लेटराइट, माउंटेन, डेजर्ट. कौन से सॉइल का यूज किया जाता है ब्रिक्स, ईंटें बनाने के लिए? लेटराइट सॉइल. द सॉइल विच इज फॉर्म्ड बाई द ब्रेकिंग अप ऑफ लावा रॉक्स इज नोन एज रेड सॉइल, अलुवियल सॉइल, लेटराइट सॉइल, ब्लैक सॉइल. इट इज नोन एज ब्लैक सॉइल. द हिमालयन रिवर्स कैरी अ लार्ज क्वांटिटी ऑफ सिल्ट, पेबल्स, रॉक्स, क्ले. हिमालयन रिवर अपने साथ क्या लाता है? बहुत लार्ज क्वांटिटी में सिल्ट. फाइन. नाउ नेक्स्ट इज, नाउ चिल्ड्रन लेट्स स्टार्ट विद द फिल इन द ब्लैंक्स. सॉइल इज एन इम्पॉर्टेंट डैश रिसोर्स. कैसा रिसोर्स है सॉइल? इट्स अ नेचुरल रिसोर्स. सो राइट डाउन नेचुरल हियर. द रिमूवल ऑफ टॉप लेयर ऑफ सॉइल इज कॉल्ड, जब टॉप लेयर हट जाती है सॉइल की, उसे क्या कहते हैं? इरोजन. इट्स कॉल्ड इरोजन. डैश सॉइल कंटेन्स ग्रेवल एंड पीसेस ऑफ स्टोन्स. माउंटेन सॉइल, माउंटेन सॉइल में ग्रेवल्स और पीसेस ऑफ स्टोन्स पाए जाते हैं. Dash soil is the most fertile soil in India. It's the alluvial soil. Alluvial soil. Dash should be built around fields. Embankments
should be built around fields, embankments. Okay? Understood? Now, state whether the following statements are true or false. Desert soil is sandy. Desert soil sandy hota hai? Yes. True. The process of soil formation takes a very long time. Yes, this is also true. 100 to 1000 years. Alluvial soil is the least fertile soil. No, this is false. It is the most fertile soil. Mountain soil is the most fertile soil of India. False. F. Soil erosion does not affect the fertility of soil. This is also false, children. Okay. Now, match the following. Alluvial soil. इसमें क्या इधर दिए गए हैं, यहाँ पे आपके different soils दिए गए हैं और इस side में क्या क्या चीज़ें grow की जाती हैं इस soil में. Okay. So, alluvial soil, oil, seeds and vegetables. Then comes the black soil. Black soil is suitable for growing cotton. Okay. Then the desert soil. Desert soil is suitable for millets. Laterite soil. Laterite soil for tea and coffee. And red soil is suitable for groundnuts and millets. So we match to this one. Okay. So children, this was all in this chapter. Just go through the chapter again. Fir se padhiye, read the chapter again. And you'll come to know more about, you'll learn more, you'll recall more about what you have seen in this video. Okay, padhna bahut zaruri hai. So keep learning and thanks for watching this video. We'll meet again with a new chapter. Till then, have a great time. Bye.